हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। देखिए, ये क्लांचो का पौधा है। आइए जानते हैं इसके बारे में। यह एक मेडिसिनल प्लांट भी है और घर में अगर एक बार आ गया तो उससे हजारों पौधे बन जाते हैं। इसका प्रोपोगेशन इन पत्तियों के द्वारा अपने आप होता रहता है। ये जमीन में गिर जाएंगी और फिर नया पौधा इससे बन जाएगा। देखिए, मेरे पास जो है ये पौधे अपने आप उग गए हैं। देखिए, और ये रुकने का नाम ही नहीं ले रहे। मैं कैमरा ले जा रहा हूँ, वहां पे मुझे क्लांचो या अजूबा ही अजूबा दिखाई दे रहा है। ये देखिए, ये यहाँ भी देखिए।